Hello everyone, welcome back to my channel Velvet Beauties. आज हम बात करेगे नूली लॉंच विटिमिन सी प्लस ए सूपर ग्लोइंग स्किन संस्क्रीन के बारे में. आज हम इस नूलॉंच की प्रोडिक्ट लेम्स, इंग्रीडियन्स, बेनेफिट्स, हाओ टी यूज किसके टाइप पे इस सूपर करेगा एंड प्राइजिंग अगर आपको इन सब के बारे में जानना है तो इस वीडियो को स्किप करें बगेर एंड तक जरूर देखिएगा. इस प्रोड़क्ट क्लेम करता है कि इसमें ट्रिपल विटमिन सी है, क्विक अब्सॉर्बिंग है, स्वेट वाटर रेजिस्टिंट है, अलाव करता है विटमिन डी को अब्सॉर्ब करने के लिए आपके स्किन में, कोई वाइट कास भी नहीं जोड़ता, ये इसमें कोई कलर को आड नहीं किया गया है, फ्रेग्रिंस फ्री है, एसेंचल ओल फ्री है, अल्कॉहल फ्री है, मिनरल ओल फ्री है, क्रुलिट फ्री है, और दिर्मतोलजी टेस्टिट भी The first ingredient we have is vitamin E, vitamin E आपके स्किन को मौचराइज करता है, इंफ्लमेशन को सूथ करता है और हाइपर पिग्मेंटेशन को रेड्यूस करता है The next one is Cecilion Blood Orange, Cecilion Blood Orange के कई सारे बेनिफित्स हैं, स्किन डैमेज होने से बचाता है, यूवी रेस और पिलूशन से भी ये wrinkles को रेड्यूस करता है, excess oil को रेड्यूस करता है, even skin tone और heavy skin बनाता है The next one is Triple Vitamin C, ये vitamin C skin brighten करने में help करता है, dark spots को fade करता है, anti-aging को stop करता है, protect करता है sun exposure को free radicals से भी बचाता है तो आप इस यूज कैसे कर सकते हो, सबसे पहले अपने face को अच्छे से cleanse करें Step 2, face serum को यूज करें, followed by moisturizer, last में newly launched vitamin C plus E super bright sunscreen को यूज करें Better results के लिए आप इसी range के face serum और moisturizer को भी यूज कर सकते हो अगर आप super bright face serum और moisturizer का review देखना चाहते हो, तो i button पे, मैंने अपनी पिछली वीडियो डाल दी है आप वहाँ पे जाकर देख सकते हो तो एक skin type पे suit करेंगा, ये normal dry oily combination हर skin type पे suit करता है इसकी pricing है, 4.95 रुपीज, description box में मैंने link डाल दिया है आप वहाँ पे जाकर purchase कर सकते हो मेरी वीडियो यही पे खत्म होती अगर आपको ये video informative लगी हो तो इस वीडियो को like और subscribe करना ना भूले